बैंक रे सुरक्षाकर्मी असावधानता फुटिला गुली सुंदरगढ़ जिला राजगांगपुर स्थित एक घरोई बैंक रे मुतयन जड़े सुरक्षाकर्मी असावधानता गुली फुटी आहत होती बैंक को आसीथिबा 3 जण ग्राहक से राजगांगपुर मेडिकल भर्ती कर संपृक्त सुरक्षाकर्मी को अटक रखी पुलिस पचराउचरा करुछि। बैंक रे सुरक्षाकर्मी असावधानता जोगु गुली फुटिला सुंदरगढ़ जिला राजगांगपुर ए घटना राजगांगपुर स्थित एक घरोई बैंक रे जने सुरक्षाकर्मी मुतयन थिले तांकर असावधानता जोगु धरिथिबा बंदूकरू गुली फुटिछि। एथिरे बैंक को आसीथिबा 3 जण ग्राहक मध्य आहत होइथिबार सूचना रहिछि। सेमानकु तुरंत राजगांगपुर मेडिकल भर्ती कर जाइछि। तबे संपृक्त सुरक्षाकर्मी को अटक रखी पुलिस एबे पचराउचरा करुछि। ए संपर्क अधिक सूचना देबा पई हम सहित ऑनलाइन जोडिछन हम प्रतिनिधि विश्वकेतन राय। विश्वकेतन किभली असावधानता जोगे गुली फुटिगला सुरक्षाकर्मी हाथ में बंदूक रही केमती गुली फुटिला कौन परिस्थिति देखु उदित आज बैंक खोलिया समय 10टा समय पाखापाखि 10टा समय जो बैंक रे रही है जो बालांस पैसा तंकर एटा होची ब्रांच ऑफिस ब्रांच रु मेन राउरकेला अच्छी मेन ऑफिस की पैसा ट्रांसफर होता समय से कहवा कथा जो होता समय से समय ये दुर्घटना घटी तो तादे 3 जण आहत होती 2 जण महिला भी अच्छा तेणु सुरक्षाकर्मी जो कहते मिसफायरिंग होती कहूँ परवर्ती समय 3 जन को बर्तमान राजगांगपुर गोष्ठी स्वास्थ्य केन्द्र में चिकित्सित करामती अच्छी केते क्षतिग्रस्त होती परवर्ती समय ना राउरकेला को ट्रांसफर करा जहाँ आलोचना चली। द्वितीय कथा है सुरक्षाकर्मी को बर्तमान पुलिस नहीं थाना रखी पचरा उचरा करुँची भूल केमती हो पार विश्वकेतन जो सुरक्षाकर्मी को दायित्व रखा जाउछि सुरक्षा दायित्व जो माने ग्राहक आसुचंती सेमानको सुरक्षा दायित्व बैंक रो सुरक्षा दायित्व सेमानको पर न्यस्त थाए सेमाने हाथ में धरिथिबा बंधुकरू एमिति गुली केमती फुटिजिवो निश्चय निश्चय उदित आम कहीपर एटा गोटे खामखिया नहीं पारे पुलिस यार पुंखानुपुखा भाव तदंत करुच्ची जांच करुच्ची जहाँकि आम जो आईआईसी सहित आम कथा आईआईसी कहवा कथा जे आम साइंटिफिक टीम आसी कौ इंटेंशन ने मारी तार इंटेंशन कौन थिला किभली एमती गोटे घटिला ता भी ये जांच ये प्रक्रिया एवं अच्छी तेणु परवर्ती समय जो किए कहीं घटना किए से थिला कौ एटा जो कि गोटे घरोई संस्थार जो सिक्यूरीटी कर्मी से घरोई संस्थार तार प्रकृत से लाइसेंस थिला कि नहीं कि लाइसेंस अच्छी जदि केबे तार कौन ए सब जिनस बर्तमान तदंत पर बाबद अधिक तथ्य आसी पारिबो ये असावधानता जोगु गुली फुटिछि ना या पछरे किछि उद्देश्य तांकर रहितला ए बाबद मध्ये जणा पड़िबो। बहुत धन्यवाद विश्वकेतन आपनकर सूचना पाई।